और अगर कोई पाकिस्तानी सुन रहा है तो मैं उसको एक बात बता दूं, यही सोच है तुम्हारी पीछे रहने की। नुन्नू जैसे सपने, नुन्नू जैसी जिंदगी, नुन्नू जैसी अचीवमेंट उसको बड़ा करके बता देना। ना खाने को आटा, ना चलाने को टाटा, ना पहनने को दूसरा पजामा, बारिश से हर अगले दिन छुट्टी मारते हैं क्योंकि पहले वाला पजामा अभी तक सूखा नहीं है। ये आंख के अंधे चौथी फेल अंगूठा छाप बकरी चौर गधे बेच के गुजारा करने वाले, 70 सीसी की बाइक पे दुनिया से आगे निकलने वाले, इंडिया से आधा घंटा जितना मर्जी एफर्ट कर लें फिर भी पीछे रह जाने वाले, समझ नहीं आता लोन पे कौम की कौम पे लोन। अबे सपने तो कम से कम नुन्नू जैसे मत देखा करो।